नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जो सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है, लेकिन हम लोगों को उसके बारे में मालूम नहीं होता है। इसलिए आज हम आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताने वाले हैं जिसे आप लोग शायद जानते हैं। ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। हम लोग जिस पौधे की बात कर रहे हैं वो भांग का पौधा है। ये पौधा शरीर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इसके उपयोग से अनेक प्रकार के रोग दूर हो जाते हैं। इसमें बहुत सारे एंटीबायोटिक्स और पोषक तत्व मौजूद होते हैं। ये खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। अगर आपको किसी भी प्रकार की खांसी हो तो आप भांग के पत्ते को सुखाकर उसे पीस करके उसमें काली मिर्च मिला लें। अब सुबह शाम इसका सेवन करें। कुछ ही दिनों में खांसी ठीक हो जाती है। ये भूख को बढ़ाने में भी सहायक होता है। अगर आपको भूख नहीं लगती है तो आप भांग के 2 से 3 पत्ते को चबाकर रोजाना सेवन करें, जिससे कुछ ही दिनों में भूख बढ़ जाती है। इसके अलावा ये कान दर्द को ठीक करने में भी सहायक होता है। अगर आपके कान में दर्द की समस्या है तो भांग के पत्ते का रस निकाल करके उसकी कुछ बूंद कान में डालें, आपका दर्द समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।